अरे मालिक, आप सारे दिन कुछ ना कुछ खाते ही रहते हो। अरे टॉमी बोल, तुझे क्या चाहिए? चल आज मैं तेरे को कुछ पैसे देता हूँ। चलो आज तो मैं अपनी मनपसंद की चीज खाऊंगा, आज तो मजा ही आ जाएगा। अरे यार मालिक कितने मेहनत का काम कर रहे हैं और बेचारे बहुत ही थके हुए दिखाई दे रहे हैं। तो मैं अपने मालिक के लिए मछली बना देता हूँ। जब मालिक मेरे हाथ की मछली खाएंगे तो उनकी सारी थकान दूर हो जाएगी। ओ मालिक, आगे देखो, मैंने आपके लिए बहुत सारे खाना बनाया है। अरे टॉमी, तेरे हाथ की तो मुझे हर चीज बनाई हुई बहुत पसंद है।